हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं मनोज नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। ये कैसा ख्याल है, कैसी खुशबू सता रही है दिल को। ये कैसा ख्याल है, कैसी खुशबू सता रही है दिल को। ये जो करार दिल में है, कहीं ये मोहब्बत तो नहीं है, कहीं ये मोहब्बत तो नहीं है।